क्या आपने कभी सोचा है कि प्लेन के इंजन पर ये स्पाइरल डिजाइन क्यों बना होता है? ताकि ये देखने में एकदम मस्त लगे। पहले मुझे भी यही लगता था। दरअसल एयरपोर्ट स्टाफ के लोग प्लेन के आसपास जमीन पर घूमते रहते हैं और जब इंजन तेजी से घूमना स्टार्ट होता है तो ये हवा के साथ साथ सामने वाले इंसान को भी अंदर खींचकर कीमा बना सकता है। बहुत बढ़िया वाला, क्योंकि जब पंखा स्पीड में घूमता है तो रात में नहीं दिखता कि ये घूम रहा है। इसीलिए इंजन के बीच में ऐसे अलग अलग डिजाइन बनाए जाते हैं ताकि रात में स्टाफ के लोग इंजन स्टार्ट होते ही इस डिजाइन को घूमता हुआ देखकर आसानी से समझ जाएं कि जल्दी वहां से हटो, हट, या कीमा ही बनवाएगा।